अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू ब्लॉग। आज माशाल्लाह से कितना प्यारा मौसम हो रहा है, देखें आप। और हल्की हल्की बारिश हो रही है माशाल्लाह से। और रोड देखे कितना प्यारा मौसम लग रहा है, ग्रीन भी बहुत प्यारी लग रही है। तो आज हमारा पहला ब्लॉग है, तो इंशाल्लाह आपसे डेली ब्लॉगिंग होगी। ये देख हमारे बच्चे घर के। अस्सलाम वालेकुम। हंजला ये माशाल्लाह, ये उज़ैफ़ा भाईजान है हमारे बड़े भाई, और ये हमज़ा मदनी माशाल्लाह। ये लोग एंजॉयमेंट कर रहे हैं बच्चे हमारे। तो आज से डेली ब्लॉगिंग स्टार्ट है। बहुत प्यारी बारिश हो रही है, मज़ा आएगा आज। सोचते हैं कि बारबेक्यू करते हैं, बाहर चलते हैं घूमने। बारिश आहिस्ता आहिस्ता तेज़ हो रही है, तो भी अंदर चलते हैं। अरे अंदर आते ही पता चला है कि वाईफाई हो गया ख़राब, तो इसको सही करते हैं। चलो भाई, कुर्सी उर्सी रखो, ऊपर चल के इसको नीचे उतारते हैं। नीचे उतार के सब कुछ करते हैं। ये अंजला पकड़ो इसको। चलो भाई, उतार दिया। ये देखो, इसको चेक करते हैं। उज़ैफ़ा दूसरा इसका वो क्या है, एडाप्टर दो। हंजला एडाप्टर दो मुझे। तो चले शुरू करते हैं, चेक करते हैं। तो अंदर चलते हैं, इसको लगाओ उज़ैफ़ा, लगाओ। चेक करते हैं इसको दूसरे वाले एडाप्टर से, क्या पता एडाप्टर ख़राब है या फिर वाईफाई। चेक करते हैं। अरे है, चल गया भाई, चल गया। चलो ओके हो गया, बंद करो। चलो इसको लगाते हैं, आ जाओ। आइए आ जाओ, इसको लगाते हैं। लगा के फिर आपको बताते हैं सही हुआ है कि नहीं हुआ, नेट चल रहा है नहीं चल रहा। तो भाईजान ये तो लगा दिया है, अब चेक करते हैं कि चलता है नहीं चलता है ये। चल भाई उज़ैफ़ा ऑन कर, ऑन कर। ओ भाई चल गया, आइए चल गया। चलो अब चलो इस्तेमाल करो बच्चों। घर के एक और मेंबर से मिलाता हूँ आपको। ये देखे मरियम, कहाँ है हमारी मरियम, प्यारी सी मरियम है ये हमारी। हाँ, ये हमारी है बड़े भाई की बेटी मरियम। अरे भाई साहब, बाहर जाके देखते हैं, मौसम देखते हैं। भी कुछ देर पहले तो रोशनी थी, अब अचानक से अंधेरा हो गया बिल्कुल ही। फ्लैश चलाना पड़ेगा। चलो तो अब अंदर चलते हैं। बारिश दोबारा से स्टार्ट हो गई, तो चलते हैं बाहर। और बहुत तेज़ हुई है, और मौसम ऐसा हो रहा है ब्लैक पूरा। दोबारा से स्टार्ट हो गई है बारिश। मतलब आज पूरे दिन हो रही है, बंद हो रही है, हो रही है, बंद हो रही है। और ये बहुत तेज़ हो रही है, काफ़ी तेज़। हमजा खाना नहीं है, सुबह से 2 बार नहा चुके हैं। अब वाल मांजा मारेगी हमारी हमें। तो अंदर आ गए थे, तो चले काम करते अपना जो काम है। तो काम वाम करते हैं, फिर से दोबारा व्लॉग स्टार्ट करते हैं कुछ देर बाद। अरे भाई साहब देखो यार, बच्चे देखे बाहर साइकिल चला रहे हैं सुबह से। बच्चे नहा भी रहे। ये हमज़ा मदनी हमारा, ये बाहर ही रहता है बारिश में। तो ये भी चलें अब अंदर चलते हैं, बहुत देर हो गए। अब काम पे दोबारा बैठते हैं, बारिश तो होती रहेगी पूरे दिन। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम। फिर से मिलते हैं रात में गैदरिंग में। अरे भाई लोग, अभी बाहर से आया हूँ मैं रोड से, तो बहुत पानी है। तो ये देखो इतना पानी है, इतना पानी है। तो मैं आपको ऊपर से जाके दिखाता हूँ। मोबाइल तो मैं लेके गया ही नहीं, मोबाइल में लेके गया नहीं ताकि भीग ना जाए, बारिश हो रही। तो अभी आपको रोड का मैं दिखाता हूँ बाहर से। ये देखो, जूम कर रहा हूँ मैं। लोग फुट पार्कों पे बाइक चला रहा है। थोड़ा आगे जाके तो मज़ीद पानी पानी है। और मौसम देखे कितना प्यारा है माशाल्लाह से। हाय हाय माशाल्लाह।
भाईजान ऊपर आ गए और जनरेटर चलाना है, मिशन जनरेटर चलाते हैं अब, अल्लाह मालिक है। चले भाई आ जाओ, देखते हैं अब चलता है नहीं चलता। रात हो गई है और बारिश बहुत हुई है, ठंडा हो गया होगा जनरेटर, अल्लाह मालिक है, देखते हैं क्या होता है। चलो शुरू करते हैं। इतनी आसानी से तो चलने वाला नहीं, तो अब इसके लिए पेट्रोल लाना पड़ेगा। ये डीट का बच्चा है, थोड़ा पेट्रोल डालेंगे, पेट्रोल से स्टार्ट करके इसको कन्वर्ट कर देंगे उसके अंदर गैस पे। तो मैं पेट्रोल लेके आता हूँ, उसके बाद चलाते हैं। शुक्रिया। थोड़ा सा अल्लाह मालिक है, बिस्मिल्लाह। ये हो गया ठंडा और हम ठंडे हो जाएंगे, ब्लॉग बंद कर दो। ओए भाई जान अब आ गए नीचे 2 घंटे के बाद। जो ऊपर गए थे बारिश शुरू हुई थी, अब बंद हुई है और जनरेटर भी अब चला है, उसको सही करा। तो अब कपड़े अपने चेंज करते हैं। तो इसी के साथ आज का ब्लॉग यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।